عبد الرحیم السلام علیکم پروگرام مقابل کے ساتھ اسلام آباد اسٹوڈیو سے میں ہوں سروت ولیم روف کلاسرا عامر متین اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں آج کے پروگرام کے آغاز پر آپ کو بتائیں گے کہ عام لوگوں کے لیے خوف کی علامت بننے والا نیب 3 دن کی کوششوں کے باوجود حمزہ شہباز کو گرفتار کرنے میں ناکام اربوں روپے کی منی لانڈرنگ کرنے والے شریف خاندان کے فرزند نے نیب کے خوف سے اپنے گھر میں ہی پناہ لے لی نیب کسی بھی ملزم کو ٹھوس شواہد کی بنیاد پر نوٹس دیے بغیر گرفتار کر سکتا ہے سپریم کورٹ کے واضح احکامات کے باوجود لاہور ہائی کورٹ نے حمزہ شہباز کو عبوری ضمانت کن بنیادوں پر دی اس پر تفصیل سے بات کریں گے اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو بتائیں گے کہ اسلام آباد میں وزیر خزانہ اسد عمر کی سینئر صحافیوں سے ملاقات ڈالرز کی اڑان کو کب روکا جائے گا اسد عمر کے پاس کیا اس مہنگائی کے جن کو قابو کرنے کے لیے کوئی فارمولا موجود ہے اسد عمر سے ہونے والی اس ملاقات میں روف کلاسرا عامر متین بھی موجود تھے انہی سے جانیں گے کہ اندرونی کہانی کیا ہے پروگرام کے جب دوسرے سے کی جانب بڑھیں گے تو آپ کو بتائیں گے کہ گیس صارفین کو اربوں روپے کے بھاری بلز دے کر لوٹنے والوں کو آڈٹ فرم کرنے والی اے ایف فرگوسن نے وزارت پیٹرولیم کو ہی کلین چٹ دے دی وزیر خزانہ اسد عمر نے اس نجی فرم کی آڈٹ رپورٹ کو ماننے سے صاف انکار کر دیا یہ آپ کو بتائیں گے کہ آڈٹ فرگوسن سے آڈٹ کرانے کا حکم آخر کس نے اور کیوں دیا اور اس میں کیا وزیر اعظم عمران خان کا کوئی ذاتی کردار موجود ہے یہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے آگے بڑھیں گے تو آپ کو بتائیں گے کہ حکومت پاکستان نے اداروں کے سربراہی کی تقرری کا ٹھیکہ بھی اب ایک پرائیویٹ فرم کو دے دیا ہے کون کون سے اداروں کے سربراہان کی تقرری اب کون سی کمپنی کو کرنے کی سفارش کی جائے گی یہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے مگر اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو بتائیں گے کہ سپریم کورٹ کے احکامات کے باوجود دوہری شہریت کے حامل افراد کا اب مستقبل کیا ہوگا کابینہ کل یعنی کہ بروز منگل ایک بڑا فیصلہ کرنے جا رہی ہے بیوروکریٹس کو بھی کیا اس مرتبہ کھلی چھٹی دے دی گئی ہے یہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے مگر میڈیا انڈسٹری کے حوالے سے بھی بات کریں گے کہ پاکستان میں میڈیا کے بدترین بحران کے باوجود حکومت نے بے روزگار صحافیوں کی تعداد میں اضافے کے لیے ایک زمری تیار کر لی ہے حکومت نے میڈیا یونیورسٹی بنانے کا فیصلہ کر لیا ہے مگر اس کے ساتھ متروکہ وقف املاک کی بھی بات ہوگی جس کے پروگرام میں ہم اپنے کئی بار بات کر چکے ہیں یہ بھی آپ کو بتائیں گے کہ وزارت مذہبی امور سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف کیوں ڈٹ گئی ہے اور کسی بھی غیر مسلم کو چیئرمین متروکہ وقف املاک نہ لگانے پر بزید ہے آخر چیئرمین کون بنے گا یہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اور بڑی خبر یہ ہے کہ اب سعودی عربیہ اور یو اے نے حکومت پاکستان سے اشتہاری ملزمان مانگ لیے ہیں کل یعنی کہ بروز منگل کو ایک بھاری بھرکم ایجنڈا ہے جو کہ کیبنٹ کے سامنے پیش کیا جائے گا بڑے فیصلے ہوں گے ان بڑے فیصلوں کی ایکسکلوسیو ڈیٹیلز بھی آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے مگر سب سے پہلے بات کریں گے 3 دن تو عامر صاحب ہمارا شو نہیں ہوا کیونکہ ویکینڈ تھا مگر اس کے باوجود ہم نے دیکھا بڑا ایونٹ فل یہ پورا ویک رہا ہے حمزہ شہباز کی گرفتاری کا معاملہ ہو لاہور ہائی کورٹ کی عبوری ضمانت دینے کی بات ہو یا پھر اس سے ریلیٹڈ کئی اہم ایشوز سے جن پر بات کرنا بڑا ضروری ہے اس وقت بہت ضروری اس لیے بھی ہے کہ اس وقت پاکستان بڑے خطرناک دور سے گزر رہا ہے یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ ہمارے دفتر خارجہ نے ہم انڈیا کے اوپر یہ ہم نے ہمارا یہ خیال ہے ان کا خیال ہے کہ الیکشن کے موقع پہ ہمارے پہ وہ کوئی ایسا حملہ کر سکتے ہیں خدا نہ خواستہ تو ہماری اسٹیٹ آف الرٹ اس وقت بہت زیادہ ہے دوسرا بھارت میں الیکشن ہونے جا رہے ہیں اور بی جے پی نے اپنے مینیفیسٹو میں کہا ہے کہ اس کے اندر وہ ان کی جو آئین کی 370ویں شک ہے جس میں کہ کشمیریوں کو خاص اختیارات ہیں کہ وہاں بھارت کے لوگ جو ہے زمین نہیں خرید سکتے تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ جناب اگر وہ حکومت میں آ گئے تو وہ اس کو تبدیل کر دیں گے جس کا مطلب ہے اگر بی جے پی جیت جاتی ہے تو ویسے ہی ان کا بہت زیادہ ایک تو اگریسو پاکستان کی طرف رویہ ہے اس کے بعد کشمیر میں جو وہ کرنے جا رہے ہیں اس کے بعد مزید خرابی ہوگی جس کا اثر ہمارے پہ آئے گا تو ہمیں تیار ہو جانا چاہیے ہمیں پورا اس پہ نظر رکھنی چاہیے اور اس وقت اسٹیٹ آف الرٹ ہے یاد رہے کہ ابھی ہم نارمل ٹائمز میں نہیں گئے ہوئے ہیں ابھی بھارت کے ساتھ لڑائی کا خطرہ ٹلا نہیں ہے ختم نہیں ہوا دوسرا افغانستان میں بڑی جو ہے اختتامی دور میں ہے جو طالبان کے ساتھ گفتگو ہے اس کے بھی پاکستان پہ اثرات ہیں ایران میں بہت سیلاب آئے ہوئے ہیں مگر ہونا کیا چاہیے اب یہ اس وقت ہم ایسے نرگے میں گھرے ہوئے ہیں کہ ہمارے چاروں طرف بڑے ہی سنجیدہ مسائل پہ بڑا سنجیدہ جو ہے نا بحث و مباحثے ہو رہے ہیں وہ ہمارے یہاں کیا ہو رہا ہے 3 دن سے کیا ہو رہا تھا 2 دن میں
कहीं हमजा शहबाज शरीफ साहब दो दिन सारा दिन टीवी 24 घंटे इस पे लगा कि जी अब वो सीढ़ी के जरिए हम सायों को क्रॉस कर रहे हैं, वो जी अब घर से नहीं निकल रहे, अब जी बिरयानी की वो जी डब्बे आ गए हैं। अब वो एक एक, एक जी मजका खेज सूरत हाल है कि एक नॉर्मल एक तफ्तीश है, नैब है, नैब का इख्तियार है वो गिरफ्तार हो और उसके बाद उनको गिरफ्तार होना चाहिए, उसके बाद वो एक अजीब 24 घंटे तमाशा होता रहा, फिर हमारा मीडिया भी उसको कवर करता रहा और फिर हमारी जरूरत नहीं है कहने की, पर अदालत से भी इस तरह की मिसालें नहीं मिलती हैं कि मुलजिम पेश ही ना हो और वो उनका जमानत भी ले ली जाए। ये एक बहरहाल तफ्तीश को सियासत से इलादा रखना चाहिए, अगर हुकूमतें नहीं भी रख रही अदारों को तो रखना चाहिए। ये सिंपल एक केस है कि उन पर इल्ज़ाम है कि जनाब उनके इतनी मनी लॉन्ड्रिंग हुई है, उनको पेश होना चाहिए, गिरफ्तारी होनी चाहिए, तो नॉर्मल है। मगर अब और खबरें आ रही हैं कि जनाब उनका मुबैना तौर पर जो फ्रंट मैन था मुश्ताक साहब वो भागते हुए पकड़े गए हैं और उसमें चल रही है, मगर ये एक अजीब सा हो गया है। दूसरा, हुकूमत भी कोई इसके अंदर कुछ बहुत ज़्यादा समझदारी और संजीदगी का रोल नहीं कर रही, उनके भी एक अजीब फ्रिवलस किस्म के बयान, वो फयाज चौहान से जान छुटाई थी, वो मुश्ताक अली साहब हमारे पेटे पड़ गए हैं कि जी एक रोटी दो रोटियां ना खाया करें, एक रोटियां खाया करें। अब ये एक फ्रिवलस एक मजाक है ना। इस वक्त जो है इकॉनमी की सूरत हाल बड़ी ख़राब है, इन दी वर्ड्स ऑफ असद उमर हिमसेल्फ जो आज वो जो उन्होंने उनका बयानिया है कि जी आईसीयू से आके वो जो है ना जनरल वार्ड में आ गया, मगर मरीज अभी अस्पताल में है। और हमारी साफियों की कुछ एंकर्स की वीकेंड के ऊपर उनसे मुलाकात हुई जिसमें उन्होंने इसका कहा जो एक्सप्लेनेशन देने की, जो इस वक्त महंगाई है और जो फिगर्स आ रहे हैं कि पहले 3.9 जीडीपी की ग्रोथ का आ रहा था, अब वो वर्ल्ड बैंक वगैरह एडीबी कह रहे हैं 3.5 है, हफीज पाशा जैसे इकोनॉमिस्ट हैं जो 3% कह रहे हैं अगर ये ग्रोथ आती है तो उससे जो है अगर इतनी कम ग्रोथ होती है उससे मजीद बेरोजगारी भी बढ़ेगी और लोग गुर्बत की लकीर से भी नीचे जाएंगे और गरीब लोगों का इजाफा होगा। तो वो जो ख्वाब दिखाए गए थे कि जी 40 लाख नौकरियां और 25 लाख मकान और पता नहीं क्या क्या लाखों में, वो सारे ख्वाब चकनाचूर हो जाते हैं। और उसमें असद उमर साहब ने जो एक्सप्लेनेशन दी उसमें उन्होंने कहा जी जब ये ट्रेड और इंपोर्ट एक्सपोर्ट में बहुत ज्यादा गैप हो जाता है जैसे कि $35 बिलियन का हो गया था तो ऐसे मौके पर स्लो डाउन किया जाता है, तो हमने बाय डिज़ाइन की थी। तो हमारा उनको ये कहना था कि जनाब इतनी बाय डिज़ाइन भी नहीं थी, अगर तो होता ना कि आपने बाय डिज़ाइन इम्पोर्ट्स अपनी कम कर दी हैं, और ये तो वो है वो नहीं है। जो ये ग्रोथ में कमी आ रही है उसका सबसे बड़ी वजह जो हुई है वो आपकी ज़राअत के अंदर कमी है कि आपका आपकी कॉटन भी बहुत कम हुई है, आपकी राइस भी, आपकी तमाम चीनी भी, शुगर केन भी, तो ये एक तो फसलें आपकी नीचे आई हैं, नेगेटिव ग्रोथ माइनस मतलब बढ़ नहीं रही है बल्कि आगे से भी कम हो रही है ज़राती मुल्क के अंदर। दूसरा, हमारी ट्रेड जो इंडस्ट्रीज है लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग खासतौर पर वो भी नीचे जा रही है। सो इनका वो जो कह रहे हैं तो ये उससे फैक्टर ये आ जाता है कि सिर्फ असद उमर से मसला नहीं हल होएगा जब तक ये आप जब तक इंडस्ट्रीज ठीक नहीं करेंगे। रज़ाक दाऊद साहब को कुछ करना पड़ेगा, वो एक कॉन्ट्रोवर्शियल हो चुके हैं, पहले उनको अपने खानदान के बिजनेस का पड़ा था, उनसे इंडस्ट्रीज नहीं चल रही, किसी ना किसी को उनसे हिसाब लेना है। एनर्जी, आपको गुलाम सरवर साहब का कुछ करना है, वहां पे ये जो गैस के और उसके बिजली के बिल बढ़ ही जा रहे हैं मगर वहां पे जो रिफॉर्म्स होने थे वो नहीं हो पा रहे हैं। ज़राअत, वो महबूब आलम साहब रखे हुए हैं साहबजादा, उनका ना कभी जिक्र सुना, उनको एक्सप्लेन करना चाहिए ज़राअत की चीज़ें। तो सारा मलबा मैं समझता हूँ जो असद उमर पे भी पड़ गया, असद उमर अकेला फाइनेंस कहाँ से चलाएगा? जब तक ये गवर्नमेंट नहीं ठीक चलेगी तो ये गवर्नमेंट भी नहीं चल सकती, अकेले असद उमर के बस की बात नहीं है, ये प्राइम मिनिस्टर साहब को खुद वो ये सिर्फ उस पर ना मुद्दा डालें, ये इंडस्ट्रीज की मिनिस्ट्रीज कौन सी चलाएंगी? सो ये गंभीर मसाइल हैं जिसके जवाब गवर्नमेंट को देने हैं, मगर वो भी उनके जो बयान आ रहे हैं कि जी रोटी दो की बजाय एक कर दो, ये कोई अच्छे निकल रहे हैं। बिल्कुल, असद उमर की बात की है क्लासेस साहब, क्या अकेले उनके बस की बात नहीं है, लेकिन आप लोगों की तो एक मुलाकात भी हुई है, शायद उसमें उन्होंने जो मसाइल थे उनका इलाज आपको बताया कि कैसे होंगे? वो तो मेरा ख्याल हम बताते हैं, बात करते हैं असद उमर साहब से, आमिर साहब तो गुट का आप हैं, आपको पता है, बल्कि आमिर साहब ने जो उनको लुकमा दिया था आज असद उमर साहब वही तकरीर कर रहे थे। बिल्कुल माशाल्लाह, पता उनको क्या कहा, बिल्कुल नहीं, यहाँ भी दिया था और वहाँ पे जब उनके एंकर के साथ वो
सवाल जवाब हो रहे थे तो इन्होंने कहां से शुरू किया था, अगर इजाजत दें, अगर नाराज ना हो जाए तो इन्होंने यहां से शुरू किया था कि असद उमर साहब आपको ये क्रेडिट तो जाता है, मैं कोट अनकोट कह रहा हूं, आपको ये क्रेडिट तो जाता है कि ये जो पाकिस्तानी मुईशत थी, ये मरीज जो था आईसीयू में था, वहां से निकाल के आप इसको जनरल वार्ड में ले आए और असद उमर साहब बड़े रिलैक्स हुए, उन्हें खुश हुए कि चलो कम अज कम 20-25 लोगों में एक समझदार आदमी तो बैठा हुआ है जिसका नाम आमिर मतीन है। और आज वो तकरीर में वही अल्फाज उन्होंने कहे हैं, ये सारे जितने बैठे हुए थे एग्जैक्ट उन्होंने इनका लुकमा लिया और बाई किया, सेल कर रहे हैं उसको, नंबर एक। दूसरा, उससे पहले मैं आऊं कि मेरी क्या उनसे एक बात हुई, बड़ा लंबा चौड़ा एक मैंने भी थोड़ी दानिश्वरी फरमाई इनके इस लुकमे के बाद, मैंने कहा ये गुड कॉप बने हुए तो हम क्यों ना बैड कॉप बने, वो तो मैं उसमें बताता हूँ असद उमर साहब से मेरा क्या हुआ। लेकिन मैं चाहता हूँ कि जो इसकी हमजा शहबाज शरीफ साहब और शरीफ फैमिली का जो इशू उठा है ये बड़ा अहम है। अब क्योंकि यहाँ गंजनी वाले, हमारे यहाँ पे गंजनी वाला स्टाइल है, हमने कुछ माह पहले ये स्कैंडल ब्रेक किया हुआ है हमें सब अपने ही शो में, और मैंने बताया था कि पाकिस्तानी पॉलिटिशियन जो हैं, ये इलीट है, कितनी करप्ट तो है सो है, उस पर बहस नहीं है, रूथलेस भी है, बेरहम भी है कि ये अपने घर के मुलाजमीन, नौकरों, माली, कुक, ड्राइवर, पुलिस वाला, आपके मिल मालकान, चौकीदार, उनके नाम पे मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं और इन्हों के नाम पे इन्होंने अकाउंट्स खोले हुए हैं, उन्हीं के नाम पे पैसे आते हैं। सो मैं ये चाहता हूँ जो जितना रोला पड़ा हुआ है इस वक्त, हमने कुछ महीने पहले इस स्कैंडल की हमने पूरा यहाँ तफसील से ब्रेक किया था कि पहले जरदारी साहब का हमें नजर आया, बाकी लोगों का नजर आया कि उनके फेक अकाउंट निकल रहे थे मुलाजमीन के नाम पे, फलूदे वाला, तेल वाला, घी वाला, माचिस वाला, जो भी थे। अब ये पता चला है कि इनके जो हैं घर के मुलाजमीन के और जो इन्होंने लोगों को इस्तेमाल किया था, हमने आमिर साहब ये कुछ अर्सा पहले स्कैंडल ब्रेक किया इसी प्रोग्राम में, जरा क्लिप है मेरा ख्याल आपके पास, बिल्कुल तो पास क्लिप मेरा ख्याल सुना दें, जरा कौम को थोड़ी सी मेमोरीज हम रिफ्रेश कर दें, ठीक है, कि ये कैसे ये स्कैंडल भी करते हैं, बच भी जाते हैं, इनके तहफ्फुज़ के लिए लोग भी आ जाते हैं, इनको पावरफुल, इनको सपोर्ट भी मिल जाती है, ये बड़े इनके चोजन पीपल हैं सर, सही है, चोजन पीपल हैं, इन पे बड़ा अल्लाह का चलिए इसके ऊपर तो बात करते हैं, मगर उससे पहले जो हमने ये स्कैंडल ब्रेक किया था पूरी डिटेल दी थी वो पहले अपने देखने वालों को दिखाएंगे। आमिर साहब, अब एक ये शरीफ खानदान ही रह गया था कि जिनके बारे में ये था कि शायद वो नाम के भी शरीफ हैं और काम के भी शरीफ होंगे। तो इससे पहले तो ये जरदारी साहब का आ रहा था कि बहुत सारे जो उनकी जदादें थी लोगों के नामों पर निकलनी शुरू हो गई थी, और जरदारी साहब ने कहा भी था कि साबित करके दिखाएं। अब ये पता चला है जो आज आपके साथ हम ये शेयर कर रहे हैं कि ये गरीबों को लूटते तो हैं, मतलब है हमारी पॉलिटिकल एलीट है, दुनिया भर में लूटती है जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज हैं, उससे बड़ा इस्तेसाल ये कर रहे हैं अपने घर के मुलाजमीन के नाम पे, ये बैंक आप कह सकते अकाउंट्स खुलवा के उनके जरिए इन्होंने ट्रांजेक्शन करवाई हैं सर, और अरबों रुपए की ट्रांजेक्शन करें, जो घर में 15,000 रुपए पे इनका माली है, जो ड्राइवर है, जो कुक है, इवन वेटर, इवन पुलिस वाले, उनके बैंक अकाउंट्स खुलवा के शरीफ खानदान ने अरबों रुपए की उनमें मनी ट्रांजेक्शन करवाई है, और करवाई कहां से, हिल मेटल, ये जो ये एस्टेब्लिशमेंट थी जिसका नवाज शरीफ साहब का वो केस जो है ना चल रहा है, जो हुसैन नवाज साहब की थी, मैं जरा बताता जाऊं, वही हुसैन नवाज साहब जिन्होंने 84 करोड़ रुपया उन्होंने ये ट्रांसफर किया था अपने वाले साहब को, ये कह के ये बेटा जो है ना अपने बाप को गिफ्ट दे रहा है, और मियां साहब पूछते थे कि मैंने बेटे से कब तनख्वाह ली है, वो पूछते होते थे। अब ये आपके साथ नया एक्सक्लूसिवली हम ये शना आपके साथ यहाँ डिस्क्लोज कर रहे हैं आमिर साहब, कि यहाँ 7 बैंकों ने रिपोर्ट किया है सर, और आपके साथ स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की मैं एक बड़ी इंटरनल एक्सक्लूसिव रिपोर्ट जो है वो शेयर कर रहा हूँ, अगर ये जरा स्क्रीन पर दिखाएं अगर प्रोड्यूसर साहब, इसमें यह पता चलता है कि कैसे पाकिस्तानी बैंकिंग सिस्टम को ये पाकिस्तान के पावरफुल जो बिजनेस फैमिलीज हैं ये कैसे यूज और उनको अब्यूज कर रही हैं आमिर साहब। इससे पहले जैसे मैंने कहा जरदारी साहब का आया, फेक अकाउंट सामने आए, फिर यहां पे आपको तो फरियाल तालपुर साहबा का आया कि उन्होंने अपने अपने या ड्राइवर के डॉक्यूमेंट्स पे उन्होंने दुबई में प्रॉपर्टीज खरीदी। अब हम आपके साथ ये शेयर कर रहे हैं कि शरीफ खानदान इनसे एक हाथ आगे गया है सर, उन्होंने तो दो उन्होंने किया था, इन्होंने तकरीबन 7-8 इन्होंने शुगर मिल, ये रमजान शुगर मिल के मुलाजमीन के नाम पे सर इन्होंने यहाँ सस्पेक्टेड ट्रांजेक्शन करवाई हैं, इन्होंने घर के मुलाजमीन थे उनके करवाई हैं, डॉक्टर थे शरीफ ट्रस्ट जो है सर उनके नाम पे करवाई गई हैं। ये हमने क्लास साहब मेमोरीज तो रिफ्रेश करा दी हैं लोगों की, उनको अंदाजा हो गया, हम पहली ब्रेक कर चुके हैं। ज्यादा क्या अब इसके बाद ये डिटेल दी जाए कि कैसे हाउस ऑफ शरीफ, हाउस ऑफ जरदारी, हाउस ऑफ तालपुर फरियाल साहबा और बड़े बड़े लोग हैं, कैसे मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है, अरबों रुपए के पैसे आगे पीछे, सबूत भी हैं, स्टेट बैंक दे रहे हैं, दीगर इदारे दे रहे हैं, लेकिन ना वो मानते हैं, कहते यू कैन गेट अवे इवन विद ए मर्डर विद ए स्माइल,
इनको पुलिस से भी सपोर्ट मिल जाएगी, इनको अदालतों से भी मिल जाती है, इनको नैब से भी, जनरल मुशर्रफ से भी डील मार लेते हैं, बेनजीर भुट्टो साहब से भी हो जाते हैं, ये बच बचा के इकतदार में भी आ जाते हैं। और जिन लोगों को लूटते हैं, इनकी कामयाबी ये नहीं है कि लूटते हैं, वो दुनिया भर में होती है, करप्शन सारे करते हैं, इनकी कामयाबी है कि जिनको लूटा हुआ है उन्हीं को सड़कों पर ला के उन्हीं के जरिए एहतजाज करवा रहे हैं, ये इनकी कामयाबी है जो पाकिस्तान के अलावा दुनिया में कहीं पर नहीं होता। बिल्कुल, आमिर साहब के पास बहुत बड़ी खबर भी है मेरा ख्याल है। समझता हूँ कि अच्छी बात यह है कि असद उमर साहब का गुड कॉप कह लें, अच्छी बात यह है कि वो झूठ नहीं बोलते। इसहाक डार साहब होते तो उन्होंने कहना था कि ये मरीज जो है ना वार्ड में नहीं है, ये पार्क के अंदर जो है ना 5 माइल दौड़ रहा है, और ये हमारे साथ पांच साल कहा होता रहा, ये मैंने उनसे मुंह पे भी कहा। तो अच्छी बात यह, वो झूठ नहीं बोलते हैं, मान लेते हैं कि मरीज जो है अभी भी अस्पताल में है। मगर उन्होंने साथ में अच्छी खबर यह है कि हमें ये बताया जा रहा है कि इकोनॉमिक टीम जो है ना गवर्नमेंट की, खासतौर पर ब्यूरोक्रेटिक जो इकोनॉमिक टीम है, उसके अंदर अब फाइनली उनको एहसास हो गया है कि तब्दीलियां की जा रही हैं। याद रहे कि जब प्राइम मिनिस्टर से हमने शुरू में उनकी इकोनॉमिक टीम का कहा था, ब्यूरोक्रेटिक टीम का, तो उन्होंने ये कहा कि क्या करें, ठीक है इन पे इल्जाम है, इनके ऊपर नैब केसेस हैं, मगर ऐसे कैसे ही हैं और लोग अवेलेबल ही नहीं है। तो अब वो क्योंकि नहीं चल पा रहा, 300 बिलियन हाँ। की शॉर्टफॉल आ गई है, मसाइल भी हैं, तो अभी कहा जा रहा है कि इकोनॉमिक टीम की तब्दीली हो रही है। मैं आपकी बात काट रहा हूं, इकोनॉमिक अगर छोटे मोटे लेवल पे होने कोई सेकेंड या थर्ड ईयर की होनी है, या इसमें गवर्नर स्टेट बैंक तारिक बाजवा साहब भी हैं, मैं नाम जहां जेब खान साहब, मैं गेस कर रहा निकलवा लिया एनर्जी का, आपसे कब निकलवाया था, मैंने नाम दिया था, मैंने तो खुदा का खौफ करे, मैंने खुद गेस किया था, कसौटी खेली थी आपके साथ और वही नाम निकला। वो अभी भी मुझे ये शक पड़ेगा अगर उसमें तारिक बाजवा साहब स्टेट बैंक के गवर्नर जिन्होंने तबाही बोली है $200 अरब की और अभी तक मासूम बने हुए हैं, और सारा मलबा उन्होंने इन पे डाल दिया है, पीटीआई पे या उस पर मुराद सईद पे डाल गया है, और पीटीआई गुनाहगार लगती है $200 अरब पे, जिन्होंने $200 अरब की इतनी बड़ी उन्होंने तबाही की, उन्होंने समरिया लेके गए, डेलीगेशन बनाए, उन्हीं अफसरान के खिलाफ दोबारा कार्रवाइयां की, सैबोटेज किया, वो गवर्नर लगा बैठा है और मुराद सईद लोगों की गालियां खा रहा है, कैबिनेट पूरी मुलजिम बन के फिर रही है, ये भी कोई कर्तव्य नहीं कर सकता था। दूसरा, जहां सैफ खान साहब भी साफ दे रहे 300 अरब का शार्ट वाल है, अगर इनके अलावा कोई और चेंजेस हैं तो वो मीनिंगलेस नो नेम्स, मगर ये है कि मेरा भी यही है कि सिर्फ ये इकोनॉमिक टीम ब्यूरोक्रेटिक टीम से नहीं चलेगा, इनको अपनी पॉलिटिकल टीम के अंदर भी तब्दीलियां लानी पड़ेगी, एक लार्जर मैसेज देने की जरूरत है मार्केट के अंदर, क्योंकि आने वाले महीने में ये हमजा शहबाज शरीफ के नवाज शरीफ साहब के, आसिफ दारी के, इन सबके ही केसेस हैं अदालतों के अंदर, हाईकोर्ट, इस्लामाबाद हाईकोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में, सो वो उनके बिल्कुल टॉक जो है ना उनका टाइट होता जा रहा है, तो उन्होंने डेस्परेटली अटैक करना है। तो ये जो असद उमर साहब फरमा रहे हैं ना कि हमें स्टेबलाइज करने के लिए साल डेढ़, इनके पास साल डेढ़ नहीं है, ये महीनों हफ्तों की बात करें, उसमें इनको अवाम को तसल्ली देनी है कि जनाब हमारे, वो जो इमरान साहब कहते रहते हैं ट्रस्ट मी, वो ट्रस्ट लूज करते जा रहे हैं, उनको जो है यहाँ पे एक कैबिनेट रीशफल की जरूरत है, एनर्जी का, पेट्रोलियम का चेंज करनी है, एग्रीकल्चर चेंज करनी है, इंडस्ट्री जहां पे मेजर नुकसान हो रहे हैं, पंजाब से इनको मैसेज देने की जरूरत है कि जनाब वहां भी कोई रीशफल हो रही है, कोई तब्दीली आ रही है, ताकि लोगों का एतमाद बहाल इन पे होगा तो इकोनॉमी पे बहाल होगा। ठीक है, ये क्राइसिस है, मगर हमें भी तो नजर आया कि इनकी हैंडलिंग कैसे है, उसके अच्छे मैसेज, एतमाद बहाल होना चाहिए। मगर जो आपकी मीटिंग हुई है वजीर खजाना असद उमर के साथ दीगर सहाफियों के हमरा, उसमें कितना आप लोगों का एतमाद बहाल हो सका, एक छोटी सी ब्रेक से वापिस आके इस पर बात करेंगे। मगर इसके साथ साथ कल कैबिनेट का यानी कि बरोज मंगल को जो इजलास होने जा रहा है, बड़ा भारी भरकम एजेंडा है, बहुत ज्यादा एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं, वो भी आपसे शेयर करेंगे हमारे साथ रहिए। एक बार फिर से प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहेंगे। कैबिनेट के एजेंडे पर तो बात करेंगे, मगर क्लास साहब बात हो रही थी एतमाद बहाल होने की, आपकी जो मीटिंग हुई है असद उमर के साथ, कुछ एतमाद आपका भी मईशत के हवाले से बहाल हुआ? हालांकि लास्ट टाइम मैं जब था ना, मैं बिल्कुल चुप करके बैठा रहा था, क्योंकि उन दिनों टॉक शो हो रहा था बहुत, आपने देखा होगा, असद उमर को बड़ा मुश्किल लग रहा था लास्ट टाइम, सो मैं बिल्कुल चुप रहा था, मैं अब इसमें क्या ऐड करें फर्दर। तो कल या परसों जो मुलाकात हुई थी 2-3 दिन पहले, उसमें जरा कंपेरेटिवली मेरा ख्याल है बेहतर माहौल था, सो बात हो सकती थी। आमिर साहब जब गुड कॉप बन गए, मैं कब ये तो होने से रहा कि हम बैड कॉप ना बने, हम अपना खरीदार ना निभाएं, फिर अपना ना करें, तो मैं फिर थोड़ी देर के लिए बैड कॉप बना। अब लेकिन उस असद की मैं थोड़ी सी एक दो चीजों की तारीफ करना चाहता हूँ, डिसेंट मैन जैसे इन्होंने कहा, टू डिसेंट टू इवन
عمران جھوٹا منسٹر ہی چاہیے ہوتا جو بڑے بڑے دعوے کرتا رہے. ان پہ جو پرابلم ہے نا اسد پہ, آج بڑی میں ان کا سن رہا تھا, انہوں نے بڑی اچھی بات کی زبیر صاحب نے جو ان کے بڑے بھائی ہیں, بالکل صحیح آئیڈینٹیفائی کیے. انہوں نے کہا, ان سے کہا کہ جناب کہ اگر آپ فائنانس منسٹر بن جاتے آپ کیا کرتے؟ تو انہوں نے کہا جناب کہ اگر میں فائنانس منسٹر ہوتا کم از کم میرے کلپ نہ چل رہے ہوتے, کیونکہ اسد عمر از کیرینگ دا بیگیج. کیوں جتنی انہوں نے تقریریں کی ہوئی ہیں قومی اسمبلی میں, ٹی وی شوز میں, اپوزیشن کے طور پر, تو ساری ان کو اب ان کو دکھا دی جاتی ہے. اب وہ امبیرس ہوتے ہیں اس چیز سے, اچھا اسے اریٹیٹ ہونا بھی شروع ہو گئے. اب وہ آج میں سن رہا تھا ان کی تقریر, آج انہوں نے جا کے اٹیک فرمایا ہے ان ٹی وی اینکرز پہ, آج پہلی دفعہ اٹیک آیا ان کا. وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ کے یہ جو ہے نا بیٹ رپورٹر جو ہیں, آج انہوں نے بیٹ رپورٹرز کو بڑا انہوں نے اچھا وہ قرار دیا, انہوں نے کہا یہ جو بیٹ رپورٹر ہیں یہ زیادہ سمجھدار ہیں, یہ ٹی وی اینکرز اچھے سوال نہیں کرتے, یہ بیٹ رپورٹر کی اکانومی کی بھی سمجھ ہے, ان کو فائنانس کی بھی سمجھ ہے. گڈ کاپ تو میں ہوں ہی, مگر آپ بھی ہمارے یہ نہیں ہیں کہ کچھ ہمارے اینکر بھائی ہیں ان کو بالکل اکانومی کی سمجھ بھی ہے, بہت جانتے ہیں, مگر کافی سارے لوگوں کا برا حال ہے اور کوئی حرج نہیں ہے, مگر اس کے بعد وہ اکانومی پہ ٹچ بھی بہت زیادہ کرتے ہیں, گفتگو بھی دیتے ہیں, تبصرے بھی کرتے ہیں, تو تھوڑا سا وہ لوگ جن کی انڈرسٹینڈنگ کام ہے, یا کم از کم ہم بھی کوئی اکانومسٹ نہیں ہیں, وہ دو چار لوگوں سے بات کر لیتے ہیں مگر محتاط ہو کے بات کرتے ہیں, تو ایک پرابلم تو ہے. عمر صاحب ایک سیکشن آفیسر جو ہوتا ہے نا سر, وہ ایک دن ڈیفینس میں بیٹھا ہوتا ہے نا سر, دوسرے دن ایگریکلچر میں, تیسرے دن وہاں پہ انڈسٹری میں بیٹھا ہوتا ہے, چوتھے دن وہ انوائرمنٹ ہی کر رہا ہوتا ہے, پانچویں دن اسی لیے ملک کا ستیاناش ہو رہا ہے, سمجھتے ہیں نا, یہ فیڈرل سیکرٹری یہی کرتے ہیں نا, یہ فائنانس سیکرٹری جو موجودہ رہا کے لگے ہیں, یونس ڈھاکا صاحب پہلے کہاں پہ تھے, یہ اسٹیٹ لائف چلا رہے تھے, اسٹیٹ لائف سے پہلے یہ آپ کی منسٹری آف کامرس چلا رہے تھے, ستیاناش یہی کر کے گئے, اس سے پہلے یہ وابڈا چلا رہے تھے. اگر وہ کر سکتے ہیں سارے کے سارے کام جو ہیں, تو آپ کا کیا خیال ہے ایک جرنلسٹ جو چھوٹی موٹی کر سکتے ہیں؟ یہ کیا بات ہے سر, اپنے لیے جائز ہے, سب کا نہیں کہہ رہا, مگر کافی سارے ہمارے بھی کیپیسٹی ایشوز ہیں, کافی سارے ہمارے بھائیوں کے اور بہنوں کے. اچھا خیر, کمنگ ٹو پوائنٹ, میں نے پھر اسد صاحب جو ہے نا وہ بڑی تعریفیں کر رہے تھے حفیظ پاشا صاحب کی, حالانکہ میرے پاس کیبنٹ کی بڑی ایکسکلوسیو سٹوریز ہیں جو بم شیل ہیں, وہ میں نے شیئر کرنے, لیکن جلدی سے میں ذرا بیڈ کاپ والی سائڈ بتاتا جاؤں. جی بالکل, تو انہوں نے بڑی تعریفیں کی انہوں نے اسد نے, کہ اور ہر بات پہ کوٹ کریں, ویسے اگین انہوں نے لکما دیا تھا, انہوں نے کوٹ کرنا شروع کیا تھا حفیظ پاشا کو, کہ پاشا صاحب آپ کی حکومت کے بارے میں یہ اچھی یا بری چیزیں, پہلے انہوں نے حفیظ پاشا کا کہا کہ انہوں نے مانا ہے کہ میں وہ غلط تھے, تو پھر میں نے کہا حفیظ پاشا صاحب نے اور بھی آپ کی حکومت کے متعلق کیے ہیں, تو میں نے پھر کوٹ کیا. تو خیر انہوں نے بڑا اچھے طریقے سے اس کو جسٹیفیکیشن دے رہے تھے حفیظ پاشا صاحب نے, یہ اچھی باتیں کی ہیں. میں نے کہا کیونکہ لاسٹ ٹائم قومی اسمبلی کی یہاں پہ فائنانس کی کمیٹی ہوئی تھی, اس میں اگین کریڈٹ اسد عمر پہلے فائنانس منسٹر جو کمیٹی میں خود ہے, اسحاق ڈار صاحب نے کبھی اس قابل نہیں سمجھا کہ وہ یہاں پہ آتے, سو ان کی اچھی چیز تھی. وہاں پہ عائشہ غوث صاحبہ کی اور ان کی آپس میں اچھی خاصی ایک تھوڑی سی ٹاک ہوئی انہیں پہ, اکانومی کے ایشوز پہ. سو میں نے ان سے اسد سے کہا, میں کہ اب سوال یہ ہے, اچھا عائشہ غوث بخش جو ہیں, عائشہ غوث پاشا جی, پاشا سوری, اب ہمیشہ بھول جاتے ہیں, وہ ان کی بیگم صاحبہ ہیں حفیظ پاشا صاحب کی. میں نے اسد کو کہا, میں کہ مجھے سمجھ نہیں آتی کتنے سیانے لوگ ہیں کہ حفیظ پاشا صاحب جو ہیں آپ کی حکومت کی پالیسیز کی تعریفیں کرتے ہیں, نواز شریف پہ تنقید کرتے ہیں, ڈاک پہ تنقید کرتے ہیں, ان کی بیگم جو ہے میں کہ عائشہ پاشا صاحبہ جو ہیں وہ نواز شریف کی میں کہ ان کی منسٹر تھی, اور پنجاب میں وہ چار پانچ سال جو اچھا ہوا برا ہوا جس کو آپ ٹارگٹ کرتے رہے, عمران خان صاحب آپ کرتے رہے, وہ بیگم صاحبہ وہاں پہ میں فائنانس چلا رہی تھیں. میں کہ مجھے سمجھ نہیں آتی میاں بیوی کتنے سیانے. میں نے کہا کہ ایک میں کہ آپ کے ساتھ ملا ہوا ہے, بیگم صاحبہ جو ہے نواز لیگ کے ساتھ ملی ہوئی ہیں, اچھا وہ چاہتے ہیں اپنی ان کو آ کے ان کا آرگومنٹ استعمال کرتے ہیں اس پہ انہوں نے, تو میں نے کہا جناب ایک کام کریں, دونوں سے ریکویسٹ کریں, میاں بیوی گھر میں ملتے ہیں روزانہ, پہلے تو بیٹھ کے فیصلہ کر لیں آپس میں کہ ان میں سے کون سچ ہے, حفیظ پاشا صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اس کی طریقہ انصاف بہتر ہے اور نواز لیگ صاحب کی ان کی اکانومی بری ہے, یا وہ بیگم صاحبہ کو منا لیں. میں کہ دونوں کو کوئی ایک بات ان سے میں کہ منوا لیں, کوئی ایک بات تو ٹھیک ہے, پھر ہمارے ساتھ شیئر کر لیجیے گا حفیظ پاشا صاحب ٹھیک کہتے ہیں یا ان کی بیگم صاحبہ. خیر جواب پڑا انہوں نے اچھا دیا, ظرف دکھایا انہوں نے, اچھا جواب دیا انہوں کا, کلاس صاحب یہ بتائیں کہ اس کی بیگم صاحبہ جو ہے نا وہ اسے اگری کرتی ہے یا اس کی بات مانتی ہے, آپ جو یہ ہمارے پر شرط رکھ لیں. دوسرا انہوں نے کہا جمہوریت ہے بھائی, ٹھیک ہے, اچھا جمہوریت ان کے گھر میں بھی ہے, زبیر صاحب کی ان کی نہیں بنتی, پھر ہے نا. دوسرے دو چار بڑے سیریس جو میں نے ان سے تھوڑی سی باتیں بھی کی, میں اکثر بات سنیں, آپ جو پیسہ گراتے جا رہے ہیں یہاں پہ کس کے لیے گرا رہے ہیں, ہمیں یہ سمجھا رہے ہیں پچھلے میں کہ آدھے گھنٹے سے کہ پیسہ گرانا کتنا ضروری تھا, ڈالر کو مضبوط کرنا ایکسپورٹ کے نام سے, پچھلے 70 سال سے ہم یہ کہانی سنتے آ رہے ہیں, ہر نئی حکومت آتی ہے سارے بزنس مین بورا بسترا اٹھا کے اسلام آباد آ جاتے ہیں, اخباروں میں اشتہارات لگ جاتے ہیں, مر گئے, تباہ ہو گئے, برباد ہو گئے, اور ہر کوئی پیکیجز لے کے آتے ہیں, حکومتوں کو بلیک میل کرتے ہیں, آپ سے پیسے گرواتے ہیں, آپ سے ڈالر کو اوپر لے کے جاتے ہیں کہ ایکسپورٹ بڑھائیں گے, یا آپ سے میں کہ کنسیشن لیتے ہیں ریفنڈ میں, ٹیکسز میں, بلا بلا آپ کے بجلی میں, کہ جی یہ ڈالر لے کے آئیں گے. میں کہ سپریم کورٹ میں ایک رپورٹ پیش ہوئی ہے, ہم نے کئی دفعہ یہاں کہہ چکے ہیں, اس میں بتایا گیا کہ پاکستانی ایکسپورٹر, اگین ناٹ سارے تو نہیں ہوں گے, لیکن کچھ ایک سائزبل ایک تعداد جو ہے وہ ڈالر کا کو اوپر لے جا کے
ये एक्सपोर्ट बढ़वा के और जिसकी महंगाई का इंपैक्ट हम पे आता है वो बैरूने मुल्क जदादें खरीद रहा है पाकिस्तानी एक्सपोर्टर, जो डॉलर वापस आना चाहिए जो हमारी जान से निकाल के आपने महंगाई करके एक्सपोर्टर को दिया है कि तुम एक्सपोर्ट बढ़ाओ डॉलर लो, वो क्या कर रहा है? ये सुप्रीम कोर्ट की रिपोर्ट है, वो ये कर रहा है कि बैरूने मुल्क जदादें खरीद रहा है, वो पैसा वापस नहीं आ रहा। मैं कि ये तो आपकी डॉलर की पॉलिसी नंबर वन। नंबर टू, मैं कि बड़े लोगों को आप टच नहीं कर रहे, सर आपने गरीबों का या कचूमर निकाल कर रख दिया, उन्होंने कहा मसला। मैं कि जी यहाँ पे आप इसको देख लें, आपका कंपटीशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, इन्होंने यहाँ 30 बिलियन रुपीज के जुर्माने किए कार्टल्स को, जिन्होंने लूटा है पाकिस्तान को महंगी चीजें करके। मैं कि 10-10 साल से वो स्टे लेके बैठे हैं। आपने अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान से मुलाकात की, आपने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को जाके मिले, उनको आप ब्रीफ किया कि सर जी हमारा 30 अरब रुपया पड़ा हुआ है और ये बड़े बड़े बिग गन्स मगरमच्छ खा के बैठे हुए हैं। आपने कोई बात की? मैंने एंग्रो की बात की। मैं एंग्रो जो है 5 अरब रुपया इसको जुर्माना हुआ था गैस की, इन्होंने यहाँ कंसेशन पे गैस ली और किसानों को महंगी इन्होंने खादें बेची, जुर्माना हुआ। मैं 10 साल से वो लेके बैठे हुए हैं, स्टे लेके बैठे हुए हैं। और टर्मिनल LNG टर्मिनल जो उनको दे के गए थे, एंग्रो की वारदात देखें कि खुद उन्होंने या $272,000 वो डेली ले रहे हैं ये LNG के नाम पे डेली, जो उस पे जुर्माना हुआ है उन्होंने हुकूमत पाकिस्तान को देना है, उसके लिए 10 साल से वो स्टे लेके बैठे हुए हैं। इकबाल जेड अहमद की कंपनी स्टे लेके बैठी हुई है 46 करोड़ पे, उस पे जुर्माना एतजाज ऐसा ने लेके दिया हुआ है। तो मैं सर जी हमें समझाएं आप, मैं तेल की कीमतें बढ़ाते जाते हैं आप, मैं गैस की कीमतें बढ़ाते जाते हैं आप, इन तमाम चीजों की, उसके बाद आप हमें समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि हम लोग जो नहीं चलने दे रहे, हम आपको हर बात बताते। बड़ा आदमी, मैं किसी एक बड़े आदमी पे आप बताएं, आपने जिसको टच किया हो, आपने जैसे पैसे निकलवाने की कोशिश की, बैंक ऑफ पंजाब का 50 बिलियन रुपीज का लोन लोगों ने नहीं दिए, वो लाहौर हाई कोर्ट ने स्टे दिया हुआ है। मैं कि आपने कोई एफर्ट्स किए हैं कि जो पैसा फंसा पड़ा है, जो पैसे इन बिजनेसमैनों ने हमारे देने, हम हमारी जेबों से निकाले हैं, वो स्टे के लिए बैठे हुए हैं, बाकी आपके पास कंसेशन लेने आ जाते हैं, आप उनको बड़ी खौफनाक इंकशाफात, इससे ज्यादा एक जो दो जुमले कह दो, एक तो खबर बीच में छपी नहीं, उन्होंने ये असद उमर ने कहा कि नई टीम कंपटीशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में भी आ रही है और सारे गालबन शायद तीनों की तीनों खवातीन आ रही हैं, प्लस इकबाल जेड अहमद मुबारक हो कौम को कि वो $17 अरब के नैब के केस में जमानत पे हैं और पंजाब गवर्नमेंट ने एजुकेशन का एक बोर्ड बनाया है उसके अंदर उनको मेंबर रख लिया। मुबारक हो, कल इसकी तफसील बताएंगे। आपके पास ज्यादा खौफनाक आज इंकशाफात हैं, कल का कैबिनेट के अंदर क्या होने जा रहा है, मैं चाह रहा हूँ वो बताएं। ये बचा गए, फिर बचा गए ताकि मैं उनसे क्या क्या सख्त बातें की, उन्होंने कहा मजीद कौम को ना पता चले, फौरन से रोक दिया आपको। क्लास साहब खबर तो दे दें, लेकिन इससे पहले हमने जो क्लिप दिखाया था अपने देखने वालों को भी बता दें, तकरीबन 4 महीने पहले का वो क्लिप था, 12 दिसंबर 2018 की तारीख का। अब बढ़ेंगे आगे क्लास साहब, हम अब आते हैं आमिर साहब, कल कैबिनेट में बड़े इंतहाई बम्बास्टिक चीजें आ रही हैं, मुझे स्टार्ट करने दें। पहली तो ये दो रिक्वेस्ट किए हैं जो कल कैबिनेट में आ रही हैं, इमरान खान साहब से कहा जाए, एक्सक्लूसिवली आपके साथ हम शेयर कर रहे हैं खबरें हैं हमारे पास अथेंटिक है सर। अब देखें कि मुल्क कितने सेंसिटिव होते हैं। सऊदी अरेबिया ने हुकूमत पाकिस्तान को रिक्वेस्ट की है कि आपके पास एक पाकिस्तानी या शहरी है, उसका नाम है अफरोज आलम, ये पाकिस्तानी नेशनल है और सऊदी अरेबिया से भागे हुए हैं, इनको हमारे हवाले किया जाए। सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान से मांगा है, दोनों के दरमियान इनका एक्सट्रेडिशन, इनका ट्रीटी पे जुर्म सुने जरा इंटरेस्टिंग, हमारे लोग अरबों रुपए ले के लूट पाट के भाग के हम वापस नहीं ला सकते। सऊदी अरेबिया ने यह कहा है कि एक यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट बनाया गया था, फॉर्जरी की गई थी, ये बंदा जो है आपका अफरोज आलम साहब जो है ये उस फॉर्जरी का हिस्सा थे, एक डॉक्यूमेंट फॉर्ज हुआ है, ये बंदा हमें चाहिए। जरा देखें कि अपने कवानीन पे कैसे कौमें इंप्लीमेंट करवाती हैं कि एक कागज जैली बनाया गया है, यहाँ पे अगलू ने आके पूरे के पूरे पेपर जमा करवा दिए थे, या जैली लेटर, जैली फॉन्ट, कतरी लेटर्स और कोई कुछ नहीं हुआ। सऊदी अरेबिया कहते हमारा एक लेटर जैली बना था, वो पाकिस्तानी ने बनाया था, उसको हमारे हवाला करें, भाग गया। ये कल आ रहे हैं, नंबर वन हमसे इसहाक डार को इनकार कर दिया उन्होंने, हमारे से दुबई वाले हमें कुछ नहीं देते कि वहां हमारे जो वो ये मफरूर बैठे हुए हैं अपने एक लेटर अब दुबई का सुने, जिसके पास हमारे बंदे बैठे रहते हैं दुबई ने कहा है जनाब कि आपके यहाँ एक हमारा एक और बंदा है जनाब, उसका नाम है आबिद हुसैन, सन ऑफ यहाँ बख्श मोहम्मद, ये भी पाकिस्तानी नेशनल है सर। दुबई ने कहा है कि ये एक यहाँ कत्ल हुआ था, कत्ल में यहाँ मुलविस था, ये भी हमारे हवाले किया जाए सर। अपने वो कातिल भी ले जाते हैं सर, बिल्कुल देना चाहिए, उसने क्राइम कर किया, वाई नॉट, अपना एक डॉक्यूमेंट फॉर्ज हुआ है, उन्होंने कि बंदा हमारे हवाले करें, वो भी जरूर देने चाहिए, दे रहे हैं। ये बता रहा हूँ, ये फर्क होते हैं कि दुबई के क्यों कामयाब है वो, क्यों सऊदी अरेबिया की वहां पे उनकी कामयाबियां, कि एक डॉक्यूमेंट फॉर्ज हुआ है, एक जेली उन्होंने बनाया, उन्होंने कहा पाकिस्तानी हमारे हवाले करो, एक कत्ल हुआ, उन्होंने कहा बंदा हवाले करो, यहाँ पे जनाब को पूछने वाला फ्री फरार है, ये हो गया। डेमोक्रेसी की जरूरत नहीं है,
बिल्कुल उसके लिए सर। दूसरी जो बड़ी खबर है आमिर साहब, हमने लास्ट टाइम किया था, इमरान खान साहब डट गए हैं, आपको पता है वो बात चीजों पे डट जाते हैं, वो कहते हैं मैं किसी से ब्लैकमेल नहीं होता, ये तो कई दफा हमें कह भी चुके होते हैं। लास्ट टाइम हमने यहाँ पे खबर की थी कि चेयरमैन इवैक्यू बोर्ड, ये ट्रस्ट जो है सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था कि इसका चेयरमैन जो है ना वो आप किसी उसको हिंदू सिख क्रिश्चियन पारसी कि उनको लगाएं, अकलियती बरादरी में से है, मुसलमानों को मत लगाएं। ऑर्डर नहीं किया था, सजेशन दी थी, वो सजेशन थी सर उनकी। उस पे जनाब इन्होंने अपनी लास्ट कैबिनेट का इजलास हुआ तो इनको तीन नाम प्रपोज किए गए थे जी। हमने उस वक्त भी कहा था कि हजूर आप मेहरबानी फरमाएं, पाकिस्तान की इमेज आप बेहतर कर रहे हैं हमारी माइनॉरिटीज के हवाले से, इनको जरूरत है, इनका एतमाद बहाल करें, बूस्ट करें और पाकिस्तान की इमेज अच्छा हो रहा है थोड़ा सा मजीद अच्छा करें, कुछ अहम इदारों को इनके हवाले करें, इनको सरबराह बनाएं, किसी सिख भाई को बनाएं, किसी हिंदू को बनाएं, किसी पारसी को बनाएं, कोई क्रिश्चियन को बनाएं, नजर आना चाहिए पाकिस्तान जो है ना ये सबका पाकिस्तान है। उस वक्त इन्होंने तीन नाम दिए थे और तीनों माशाल्लाह मुसलमान थे सर, सुप्रीम कोर्ट पिटती रह गई इस पे सर, नहीं मानी उन्होंने। अब तीन नाम कौन से थे जो इन्होंने लास्ट टाइम दिए थे सर, एक यहाँ पे मेजर जनरल रिटायर मोहम्मद साद खटक साहब थे, डॉक्टर आमिर अहमद साहब थे, मोहम्मद हफीजुल्ला खान साहब थे, डेफर कर दिया। अब चलाकी क्या की गई है, इन्होंने कहा जरा ऐसे करते हैं हम किसी इसको नॉन मुस्लिम को हिंदू सिख ईसाई सॉरी क्रिश्चियन या पारसी को हम इवैक्यू बोर्ड ट्रस्ट का चेयरमैन तो नहीं बना सकते, ये तो मुसलमान मुल्क है माशाल्लाह यहाँ पे तो हंगामा हो जाएगा, लिहाजा उन्होंने कहा एक काम करते हैं, दो नंबर ही देखें, हम एक टास्क फोर्स बना देते हैं, उस टास्क फोर्स में हम सबको डाल देंगे, उनकी रिकमेंडेशन चेयरमैन सुन लेगा। टास्क फोर्स की जरूरत होती है कि चेयरमैन वो भी अगर मेजर जनरल साहब बैठा हो या दीगर बैठे हों उनको रखें। अब डेफर करके कल दोबारा सर समरी आ रही है कैबिनेट में और माशाल्लाह वही तीनों के तीनों नाम उन्होंने फिर रखे हैं, इनको कोई पाकिस्तान में कोई ऐसा हिंदू नहीं मिला, कोई सिख नहीं मिला, कोई क्रिश्चियन नहीं मिला। आपकी दहशत है, डर के मारे उन्होंने जो है ना कैबिनेट का फैसला होने जा रहा था, उन्होंने गुंजाइश निकाली है, टास्क फोर्स बना दिया, अभी भी आप खुश मतलब नहीं है? आप ये करें मौत दिखा के हम बुखार पे राजी, मतलब मुझे बताए एक अगर हिंदू या क्रिश्चियन सिख या पारसी या कोई और हमारा भाई लग जाएगा पाकिस्तान का इमेज बेहतर होगा खराब, इतना भी हमारा दिल नहीं रह गया कि जो उन्हीं के लिए बना है ये इदारा, उन्हीं की फलाह के लिए, तो उन्हीं को क्यों ना उन्हीं में से किसी को बनाए, वो अपने गुरुद्वारे देखें, अपने वहां पे टेंपल्स देखें, अपने जितनी भी उनके मस्जिद उनके मकाम उनको देखें, एक जो हिंदू सिख ईसाई अपने मकाम की केयर कर सकते हैं। असल इसके अंदर इशू ये है कि उनकी जो वहां पे पावर शेयरिंग होगी या फैसला साजी होगी उसके अंदर माइनॉरिटीज का खास तौर पे वो टेंपल्स जिनमें कि हिंदुओं के हैं तो हिंदुओं के लोगों का वहां पे उसमें शमूलियत होनी चाहिए, सिखों की इस तरह क्रिश्चियंस की चेयरमैन क्यों लग सकता है, चेयरमैन भी चेयरमैन भी फाल नहीं होता। सो असल बात यह है कि मौका तो है सर, तो बिल्कुल एक मौका देना उनका पूरा हक है, मतलब इमरान खान साहब का इतना बड़ा दिल होना चाहिए, पूरी कैबिनेट का होना चाहिए। उन्होंने पिछली दफा कैबिनेट जो है पोस्टपोन करके उन्होंने ये दरमियानी रास्ता निकाला, दरमियानी रास्ता वो कह रहे हैं आहिस्ता जो है, मैं गुड कॉप के तौर पे कह रहा हूँ कि वो कह रहे हैं कि आहिस्ता जो है ना आपके रास्ते पे वो आ रहे हैं, गिव देम मोर टाइम। बहरहाल अगर ये नहीं कर सकते, अगर पाकिस्तान के सिस्टम में और करतारपुर के होते हुए जो सीरियस नोट, करतारपुर इतना बड़ा एक वो प्रोजेक्ट है जिसपे पूरी दुनिया की नजरें हमारे पे हैं, तो इसलिए वहां तो खास तौर पे सिखों शमूलियत बहुत जरूरी है कि उसकी जो भी प्लानिंग की जा रही है, डिजाइन बनाया जा रहा है पाकिस्तानी सिखों की और दुनिया भर के सिखों की जो है ना उसके अंदर फैसला साजी में शमूलियत बहुत ही जरूरी है। चलिए मुझे अभी एक्सपेक्ट लास्टली इसके बाद कैबिनेट की और बड़ी स्टोरीज हैं कि अगेन सैनिटी विल प्रिवेल, इमरान खान साहब को फैसला करना चाहिए कैबिनेट मेंबरान को, आप किसी इसमें से हिंदू सिख इनको मौका दें, इनको हेड करने दें, आपने मुसलमानों को देख के देखे है ना जिस तरह की स्टोरीज आई थी स्कैंडल, आसिफ हाशमी साहब अभी तक जेल में पड़े जी, बिल्कुल पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट, इनको मौका दें और उनको ये उनको एहसास दें कि मुल्क आपका भी है, आप भी हेड कर सकते हैं, आप भी अपनी कम्युनिटी के लिए रोल प्ले करें, एक बड़ा ओहदा देने में इतनी मेरा ख्याल है छोटी हमें अपना दिल नहीं करना अपना चाहिए। दिल बड़ा करने की जरूरत है। एक छोटी सी ब्रेक की जाने बढ़ते हैं, जब ब्रेक से वापस आएंगे कैबिनेट का जो कल बरोस मंगल को इजलास होने जा रहा है, बड़ी एक्सक्लूसिव डिटेल्स मजीद भी हमारे पास मौजूद है कि इनके लिए कौन कौन सी एजेंडे में चीजें शामिल है वो आपके साथ शेयर करेंगे, हमारे साथ रहिए। एक बार फिर से प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद करेंगे, कैबिनेट एजेंडा से मुतालिक खुलासा बात ये भी है कल यहाँ पे एक ये वेज बोर्ड के चेयरमैन भी लगाए जा रहे हैं, एट्थ वेज बोर्ड का उनका नाम है, वो जो अपने जस्टिस साहब है ना सर मिस्टर जस्टिस हसन अहमद खान साहब को कल लगाया जा रहा है, उनको वेज बोर्ड का वो लगा रहे हैं, सरबराह लगा रहे हैं। एक और भी आपके साथ शेयर करता है, जो वहाँ पे इंफॉर्मेशन के वो लगा रहे हैं सर, इंफॉर्मेशन या कमिश्नर लग रहे हैं सर,
माशाल्लाह अच्छी खासी तगड़े पैकेजेस पे लग रहे हैं सर, और उसका कमिश्नर जो लगा रहे हैं साबिक यहाँ सेक्रेटरी रहे हैं यहाँ पे सर आजम खान साहब, उनको उनको कमिश्नर लगाया जा रहा है इन्फॉर्मेशन के साथ, और साथ में उनके दो और भी लोग हैं जिनको वहाँ पे कल लगा लें। ये तो छोटी मोटी थी, साथ में एक बड़ी खबर उसको कल तफसील से देंगे, वो है कि यूएई के साथ एक मनी लॉन्ड्रिंग प्लस टेररिज्म रिलेटेड एक कल एक एमओयू भी वो कैबिनेट के सामने आ रहा है। ये तो बस साइड की स्टोरीज हैं, कल उसको आप डिटेल देंगे। मेन जो स्टोरीज आमिर साहब वो तीन बड़ी स्टोरीज हैं सर। एक तो ये है कि असद उमर साहब ने एक यहाँ पे मीटिंग एक इन्होंने चेयर की थी सर कुछ अर्सा पहले, वो मीटिंग इन्होंने की थी तकरीबन ये इसको यहाँ पे हुई थी 27 मार्च को इन्होंने की थी सर, 27 मार्च जो अभी गुजरा है। उसमें मेन जो एजेंडा था आपको याद होगा जब बिजली के बिल आए थे बहुत सारे यहाँ पे, लोगों की चीखें निकल गई थी, मतलब हमारे खुद 35-40 हज़ार हमारे कैमरा मैन बेचारों के सबके गैस के थे, वो गैस के जो बिल आए थे सबकी चीखें निकल गए, आराम से बड़े इन्होंने अरबों रुपए लोगों की जेबों से निकाल लिए थे। तो उस पे इन्होंने एक इमरान खान साहब का भी ये कहना था और असद उमर साहब का भी कि इसका थर्ड पार्टी ऑडिट करवाते हैं, नया सिस्टम आ रहा है पाकिस्तान में, ऑडिटर जनरल पाकिस्तान एक सफेद हाथी पाला हुआ है, हमने सैकड़ों मुलाजमीन है अरबों रुपए का उनका बजट है, उनको घर बैठने दें, उनका कोई काम नहीं है, वो सफेद हाथी जो पाला हुआ है हमने, उन्होंने कहना हम यहाँ प्राइवेट सेक्टर से ले लेते हैं, ये एक नया ट्रेंड है। आपको याद होगा डार साहब भी करते थे, शहबाज शरीफ साहब ने कई क्लीन चिट ली है वहां पर पंजाब में, थर्ड पार्टी ऑडिट का दे के पैसे देते हैं खुद, उसके बाद ये तवक्को रखते हैं कि जिसको पैसे दे रहे हैं हुकूमत वो इनके खिलाफ फाइंडिंग देगा। एग्जैक्ट वही कुछ हुआ है आमिर साहब, इन्होंने एनर्जी पे यहाँ पे इनकी मीटिंग थी एनर्जी की, इन्होंने यहाँ पे ये कैबिनेट कमेटी ऑन एनर्जी इसकी मीटिंग 27 को की, इससे पहले इन्होंने कमेटी बनाई थी कि थर्ड ऑडिट करवाएं, हायर किसको किया, फर्गुसन को किया सर जी। और फर्गुसन का जरा बैकग्राउंड बताया गया बताता जो कि इसको क्यों लिया गया था, कहते एवरीथिंग हैपेंस फॉर ए रीजन, इंग्लिश का कोट है ना एक, पता ये चला कि इमरान खान साहब की वो बड़ी पसंदीदा फॉर्म है सर फर्गुसन जो है, क्योंकि जब यहाँ हनीफ अब्बासी का केस चल रहा था इनके डिस्क्वालिफिकेशन के लिए, तो फर्गुसन की फाइंडिंग ने इमरान खान साहब को डिस्क्वालीफाई होने से बचाया था, सो लिहाजा फर्गुसन को ढूंढा गया, ढंडोरा दिया गया कि फर्गुसन कहाँ है, कहाँ गायब हो गया, तुम आओ आपको कोई हम, याद कर रहे हैं हम प्रोजेक्ट देते हैं, कोई पैसे बनाते हैं, कोई आप डील करें, सो वो प्रोजेक्ट दिया गया जनाब उसी फर्गुसन को जिसने इमरान खान को सुप्रीम कोर्ट से बचाया था, उनको कहा गया कि आप थर्ड पार्टी ऑडिट करें इसका। अब जनाब वो थर्ड पार्टी ऑडिट जो है ना पेश कर दिया गया है इसमें 27 मार्च को यहाँ पे असद उमर साहब की उस मीटिंग में, द हेड्स ऑफ टू असद उमर, मुझे अब ये गुड कॉप बनने दें, अच्छी चीज है, वी विल हैव टू शेयर टीम, असद उमर ने लिया वहां पे क्लास सर इन फर्गुसन के, फर्गुसन साहब आती है ना, क्योंकि पता है आपको कि जो लोग आपको हायर कर रहे होते हैं आपने उनके खिलाफ नहीं जाना होता, नहीं तो फर्गुसन ने जनाब क्लीन चिट दी है ये पेट्रोलियम मिनिस्ट्री को जनाब कि कोई इसमें कोई गलत बिलिंग नहीं हुई, सुनते हैं लोगों की चीखें निकल गई अरबों रुपए जेबों से निकल गए हैं। तो फर्गुसन ये फरमा रही है यहाँ पे कमेटी में कि उनकी रिपोर्ट में कि जनाब बिल्कुल कोई एक रुपए का भी गलत बिल किसी को नहीं भेजा गया, किसी की जेब से कुछ नहीं निकला, हाँ जो आप लोगों ने महंगाई की थी स्लैब जो बनाए थे उसकी वजह से हो गया, उस पे असद उमर ने लिया पकड़ इसको फर्गुसन वालों को इनकी रिपोर्ट को, उन्होंने कहा मुझे समझाएं कि 2017-18 में बाज तो ऐसे लोगों को भी बिल गए हुए हैं जिनके पे तो ये स्लैब अप्लाई नहीं कर रहा था, आप लोग हमें ये बता रहे हैं कि पेट्रोलियम या गैस वाले जो हैं उन्होंने कोई गलत काम नहीं किया, वो बिल्कुल बेगुनाह हैं, मतलब है उन्होंने सुई साधारण को पेट्रोलियम मिनिस्ट्री को क्लीन चिट दे दी थर्ड ऑडिट ने, इसलिए थर्ड ऑडिट पार्टी करवाया जाता है ना, ऑडिटर जनरल पाकिस्तान इस्तेमाल नहीं हुआ। तो उस पर असद उमर ने इनको पकड़ लिया कि मुझे समझाएं कि इवन उन लोगों के भी बिल आए हुए हैं कि जो स्लैब में नहीं आ रहे थे, या जिनका कंपैरिजन दिखाया गया कि 2017 में विंटर उनका जब था उस वक्त ये उनके रीडिंग थी और ये बिल थे, 2018 का विंटर आया है तो उसकी ये रीडिंग है, ये अगर स्लैब अप्लाई भी करें तो इतना ज्यादा बिल नहीं आना चाहिए। सो असद उमर ने उनकी उनकी रिपोर्ट को किया है मुस्तरद, और उन्होंने पेट्रोलियम मिनिस्ट्री को कहा है कि डिफरेंट जो स्लैब इनका मुझे उसमें बताएं, और वो खुद कह रहे हैं हुकूमत मान रही है, हुकूमत मान चुके इमरान खान साहब को याद होगा कि 30% इसमें वो हुए हैं जो इंक्वायरी इन्होंने करवाई थी कि 30% बिल ज्यादा भेजे गए, लेकिन थर्ड पार्टी ये फरमाती है कि बिल्कुल ठीक है, ये पाकिस्तानी आवाम झूठ बोलते हैं, हमारा कैमरेमैन को ये गलत फहमी होगी, मुझे भी होगी कि मेरा 35-40 हज़ार बिल आया था एक महीने, फिर 35-40 आया दोबारा, सो जनाब कौम को मुबारक हो, लोग बेवकूफ है। मैं बस एक क्विकली आपके पास क्योंकि और खबरें हैं, क्विकली ये कह दूं कि पहले करें तो करें क्या, पहले इंटरनल जो इंक्वायरियां करवाई गई प्राइम मिनिस्टर के कहने पे 2-3 इंक्वायरियां, उसका रिजल्ट नहीं निकला, थर्ड पार्टी को दे दिया उसका रिजल्ट नहीं निकला, अब मजीद उसके ऊपर फाइनेंस मिनिस्टर ने असद उमर ने कहा है कि जनाब इसको आप दोबारा देखें, तो किसके पास ये अब यही रह गया, इंडिया के पास चले जाएं कि आप हमारी इंक्वायरी कर दें, अफगानिस्तान के पास चले जाएं, हमारे यहाँ तो इंक्वायरी नहीं हो सकती। इन्हें बताएं कितने पैसे दिए फर्गुसन को, अगर ये काम करवाना था तो हमसे करवा लेते, क्लीन चिट भी लेनी है तो हम दे देते, मुफ्त में कर देते भाई साहब, इसके लिए इतने फर्गुसन को पैसे देने की क्या जरूरत है, जिसकी रिपोर्ट आपने खुद उठा के फेंक दिए, इसलिए लोगों को नहीं देने चाहिए आपको कॉन्ट्रैक्ट, क्योंकि उन्होंने इमरान खान
को बचाया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, उनकी रिपोर्ट ने बचाया था, आप उनको बुलाएं जनाब, दें जी लाखों रुपए का इनको प्रोजेक्ट, देते रहे जी, कोई बात नहीं, हम टैक्स देने वाले बैठे हुए हैं। अब आमिर साहब, जो बड़ी खबर है, इट्स वेरी क्लोज टू आवर हार्ट, वो कल जो आ रही है बिग स्टोरी, वो ये है कि आमिर साहब यहाँ पे ये दोहरी शरीयत वाला, आपको याद होगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बड़ा केस चला, हमने स्टोरी ब्रेक की थी जिस पर सुओ मोटो लिया था चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब ने, कि पाकिस्तान में कितने महकमों में या दोहरी शरीयत के लोग पाए जाते हैं, मेरा 500 के करीब सरकारी मुलाजम पाए गए थे, खुदा का खौफ करें, ये तो फाइनली आइडेंटिफाई किया था, थाउजेंड्स में थे जो आखिर में रिपोर्ट है, थाउजेंड में हमने तो जो ब्रेक की थी स्टोरी शुरू में, मुझे याद नहीं रहा उसका क्लिप दिखाते आपको, कल दिखाएंगे, जो हमने पहली स्टोरी ब्रेक की थी उस पर खैर 12 प्रोसीडिंग हुई, बहुत सारे लोगों को डिफरेंट व्यूज भी थे, तो एक वो जो सुप्रीम कोर्ट फैसला दे के गई थी कि ये हुकूमत को चाहिए कि ये खुद एक अपनी पॉलिसी बनाए कि किन इदारों के लोग जो हैं वो लग सकते हैं, किस किस महकमे पे डुअल नेशनल, किन पे नहीं लग सकते, कौन से इदारे हैं जहाँ पे जिसकी स्ट्रेटेजिक वैल्यू है, बड़े वो कॉन्फिडेंशियल हैं, जहाँ पे फॉरेन नेशनल या किसी की डुअल लॉयल्टी नहीं बर्दाश्त की जा सकती, और कौन से ऐसे ओहदे हैं जिनके ऊपर लगाए जा सकते हैं, ये बताएं, गवर्नमेंट की ड्यूटी लगाई गई। मजे की बात यह है कि आपको कल इसकी तफसील फर्दर भी देंगे, इस पर उन्होंने लगाया था फरोग नसीम साहब को और साथ में लगाया था इशरत हुसैन साहब को कि आप इसको आइडेंटिफाई करें, उन्होंने अब 35 से 40 के करीब उन्होंने महकमे जो है ना उन्होंने आइडेंटिफाई किए हैं, लेकिन सबसे बड़ी जो खबर मैं तलाश करता रहा हूं, जो कल वहां पे पेश हो रही है सुप्रीम, उनकी रिपोर्ट पेश हो रही है वहां कैबिनेट में, उसमें ये बापूस का कहीं जिक्र नहीं है, कि असल चीज तो ये थी कि ब्यूरोक्रेसी, जो ब्यूरोक्रेट है, क्या वो डुअल नेशनल हो सकता है, वो खामोशी है, इट्स वेरी मतलब टेक्निकल, उस पे जो कॉन्ट्रैक्ट पे लाए जाते हैं और बड़े टेक्नोक्रेटिक जिसकी नेचर होती है उसकी तो समझ आती है, बल्कि आने चाहिए पाकिस्तान के जो बड़े लाइक लोग हैं अमेरिका बरतानिया में, हम भी उनको अपोज नहीं करते हैं, खास बड़ी हम शुक्र गुजार हैं डॉक्टर्स इंजीनियर्स के या टेक्नोक्रेट्स के जो अपनी बाहर से नौकरियां छोड़ के पाकिस्तान में आते हैं, उनकी बात नहीं है, मगर जो परमानेंट एम्प्लॉई है, जो परमानेंट ब्यूरोक्रेट है, और खास तौर पर जो छुप के ये दो दो तीन तीन नेशनलिटियां ली हुई है, उनका क्वेश्चन था। अच्छा, अब कल उन्होंने किन किन को कहा कि इनके पे नहीं होने चाहिए डुअल नेशनल, उन्होंने कहा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस नहीं होने चाहिए, यहाँ हाई कोर्ट के जजेस नहीं होने चाहिए डुअल नेशनल, शरीयत कोर्ट के नहीं होने चाहिए, इसके बाद इस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के नहीं होने चाहिए, और अगर ये पाए जाएं तो इनको सदर एक रेफरेंस भेजे इनके खिलाफ, इनको हटाया जाए, या ये जो वकील हैं उनके सामने पेश होने से इनकारी हो जाएं, और जो महकमे हैं जिनको कहा गया है कि इनके भी डबल नेशनल नहीं हो सकते, ISI के बारे में कहा गया है, इसके बाद मिलिट्री इंटेलिजेंस है, इंटेलिजेंस ब्यूरो है, इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, या सूबाई या आपकी विफाकी आपकी एजेंसियां वो भी हैं, अच्छा करंट इसमें आपके लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं, पुलिस है, रेंजर्स है, पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं, लेवीज हैं, इसके बाद मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है, मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर है, इसके बाद FIA और होम डिपार्टमेंट्स हैं जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स के, इनके भी उन्होंने कहा है कि डबल नहीं हो सकते, और आगे फर्दर स्ट्रेटेजिक प्लानिंग डिवीजन है, सिविल आर्म फोर्सेज हैं, डिफेंस प्रोडक्शन है, नेशनल कमांड अथॉरिटी है, एटॉमिक एनर्जी कमीशन है, पाकिस्तान स्पेस एंड अपर एटमोसफेयर रिसर्च कमीशन है, और नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो भी है, सो इन्होंने कहा इनमें से नहीं होने चाहिए, लेकिन जो सबसे बड़ी बिग कमीशन है आमिर साहब काला मजीद बताएंगे कि इसमें कहीं जिक्र नहीं है कि नादरा जो है सबसे बड़ा सेंसिटिव आपका इदारा है, क्या नादरा का चेयरमैन डबल नेशनल हो सकता है, या यहाँ DG पासपोर्ट्स जो हैं जिनके पास डाटा है वो भी मिस होंगे, और सबसे बड़ी चीज जो है क्लेरिफिकेशन कंफ्यूजन है कि ब्यूरोक्रेट जो है क्या वो डुअल नेशनल हो सकता है, जब नौकरी लेता है बरूने मुल्क ले उस पे ये चुप है, आई होप के कल कोई वहां पे कैबिनेट मिनिस्टर जरूर फरोग नसीम साहब से पूछेगा कि व्हाट अबाउट ये DMG अफसरान, पुलिस तो कवर होगी सपोजली, लेकिन आप उनका क्या क्या DMG वाले फिर हाथ कर इशरत हुसैन फिर DMG को बचा गया, कुछ चक्कर है आमिर साहब, ये देखते हैं कल कैबिनेट इस पे क्या करता है। एक तो है ना जो परमानेंटली इन मिनिस्ट्रीज के ऑफिशियल्स हैं, बाकी जो रोटेट करते हैं, एक DMG अफसर है जो कल इंटीरियर में जाता है कल, या तो यह है कि वो जिनकी ड्यूअल उनकी अपॉइंटमेंट ना यहाँ की जाएगी, इसकी क्लैरिफिकेशन भी हो, कंफ्यूजन एंड क्लैरिफिकेशन भी चाहिए, उम्मीद है कि कल तक वो भी सामने आ जाएगी। इसके साथ ही प्रोग्राम भी अपने इख्तिताम को पहुंच रहा है, अपना बहुत सा ख्याल रखिए, खुदा हाफिज़।